नमस्ते दोस्तों, स्वागत है मेरे एक्वेरियम में। आज मैं अपनी प्यारी मछलियों को पेलेट फूड खिलाने वाला हूँ। ये छोटे छोटे पेलेट्स मछलियों की हेल्थ और ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। देखिए, जैसे ही मैं इन्हें डालता हूँ, मेरी मछलियाँ कितनी एक्साइटेड हो जाती हैं। वाह! देखिए कैसे सब मिलकर पेलेट्स खा रही हैं। आरोवाना, पैरट फिश और चिचलिड, फ्लैग टेल और क्लाउन लॉच, सबका खाने का अंदाज अलग है। कितना प्यारा लग रहा है ना? फिश फीडिंग देखना हमेशा रिलैक्सिंग होता है। आपको ये वीडियो कैसी लगी? मुझे कमेंट में जरूर बताइए। और हाँ, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।